जय श्री राम दोस्तों, कम बैक टू माय ब्लॉग्स। मेरे ब्लॉग में आप सभी लोगों का स्वागत है। मिलते हैं आज के नेक्स्ट ब्लॉग में। नमः पार्वती पते, हर हर महादेव, जय श्री शंभू। ये दुख ये दर्द सब तेरे अंदर है। एक शायरी से बात करना चाहूंगा। ये दुख ये दर्द सब तेरे अंदर है, अपने बनाए हुए पिंजरे से इस बाहर निकल, तो अपने आप एक सिकंदर है। जय श्री राम दोस्तों, बताते हैं आज के नेक्स्ट ब्लॉग में। आज ऐसे सिरप के बारे में बात करेंगे जो कि बहुत ही अच्छी होती है। एक होती है स्कोरिल स्कोरिल और एक होती है कोरेक्स। तो कोरेक्स के बारे में हम बता रहे हैं आपको। ये सिरप हमारे पास रखी है कोरेक्स डीएक्स। एल्कोहल फ्री होती है, इसमें कोडेन भी फ्री होता है, इसमें कुछ होता नहीं है। कुछ चार्ज करने की इसकी MRP 155 150 MRP इसकी 100% होती है। हर कंपनी में तो होती है। ये सिरप की कोल्ड स्टोरेज उपयोग किया जाता है, स्पेशली सूखी खांसी के लिए इसका उपयोग किया जाता है। टीबी पेशेंटों को भी दिया जा सकता है डॉक्टर के अनुसार, डॉक्टर की सलाह के अनुसार। इसका मेनली काम होता है कफ को कम करना, बलगम को निकालने के बाद फेंकना। और एक सिरप सूखी खांसी के लिए, अगर बलगम नहीं आ रहा है तब दीजिए, बलगम आ रहा है तो सिरप को मत दीजिए। तो उसके लिए स्टागार्ड रस है, ये रस में सारी सिरप दे सकते हैं आप। ये कोरेक्स एक सिरप होती है, स्पेशली इसका काम सूखी खांसी के लिए आता है। डेक्सामेथासोन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरोफेनामाइन और यस अल्कोहल फ्री। बिल साफ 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 इसमें लिखा हुआ है, अल्कोहल फ्री, कोडेन फ्री, साफ साफ पे लिखा हुआ है। और ठंड ज़्यादा हो रहा है, जैसे एक्टिंग निकाल पा रहा हूँ, ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा ठंड हो रही है। इस सिरप का उपयोग तब किया जाता है जब मेडिसिन से मतलब वो कफ खांसी कम नहीं होती, तब जाके इस प्रकार की सिरप का उपयोग किया जाता है। इस प्रकार की सिरप जो मेडिसिन का उपयोग कई दिन करते हैं आप, माना कि 3-4 से लगातार खांसी आ रही है, मेडिसिन का उपयोग कर रहे हैं और नहीं मेडिसिन काम कर रही है, मतलब टेबलेट फॉर्म में दवाई नहीं काम कर रही है, तब जाके इस प्रकार के सिरप का उपयोग किया जाता है, मेनली यूज रहता है। इस प्रकार के 3 देख लीजिए आप लोग। कोरेक्स डीएक्स MRP दिखा रहे हैं आपको, मेनली काम इसी का है, सूखी खांसी को कंट्रोल करना। लगातार 3 दिन से ऊपर खांसी आ रही है, अवश्य इस सिरप को लें। अगर नहीं एक हफ्ते से ऊपर ज़्यादा हो रही है तो डॉक्टर को दिखाकर सिरप का उपयोग करना। सिरप जो डॉक्टर बताए उसके अनुसार काम करेंगे। एक हफ्ता से ज़्यादा खांसी आ रही है तो इसको टीबी बनने के लक्षण ज़्यादा हो जाते हैं। और टीबी बनने से लंबी बीमारी बन जाए, इससे बहुत ही कठिनाई हो जाती है। यहाँ तक में शुरुआती में अगर 2 दिन से खांसी आ रही तो तुरंत सिरप कर ले। सूखी खांसी आ रही है तो कोरेक्स डीएक्स आती है। कोरेक्स डीएक्स हम तो दिखा रहे हैं आप लोगों को। और साइड इफेक्ट ये हो सकते हैं। बेनिफिट, खांसी बहुत जल्दी कंट्रोल करती है। साइड इफेक्ट हो जाते हैं, मान लो खुजली होना, हर एक पेशेंट आ गया था, सब सिरप रहता कौन सा भी है नहीं, तो मैंने कहा है देते हैं, दे दिया उसको। कोरेक्स सिरप का मेनली यूज ये रहता है, कोरेक्स सिरप का मेनली यूज यही रहता है कि जब सूखी खांसी मतलब ड्राई कफ आती है तब जाके इस प्रकार के सिरप का उपयोग दिया जाता है। और सूखी खांसी नहीं आ रही तो बलगम आ रहा है तो अस्तागायरेस हो गया, स्कोएरियस हो गया, डीएक्स हो गया, ब्रोजेरेक्स सिरप, बहुत ही सी सिरप आती है हमारे पास, बहुत से रखे हुए हैं। फिलहाल मैं ओरेक्स के बारे में बता रहा हूँ। इसका रिस्पॉन्स कहता है, रिस्पॉन्स बहुत अच्छा रहता है। पेटेंट सिरप होती है, आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पे आप आसानी से ले सकते हैं। किसी भी मेडिकल स्टोर पे चाहे जहाँ जहाँ चले जाइए आप, बड़े आसानी से ले सकते हैं। दिखा दें, फोन आ रहा है किसी का, वीडियो बन जाए तो बताते हैं। आसानी से हो जाएगा। कोरेक्स डीएक्स स्पेशली यूज ऑफ ड्राई कफ सिरप। इसका उपयोग सिर्फ सूखी खांसी में
ठोक दिया था, लेकिन रिस्पॉन्स बहुत अच्छा रहता है, बहुत जल्दी आराम आराम रहता है। जय श्री राम दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। आज के लिए बस इतना। जय श्री राम दोस्तों, नमः पार्वती पते, हर हर महादेव।